नमस्कार दोस्तों, ये देखिए टेबल फ़ैन नॉट वर्किंग, यानी कि आपका टेबल फ़ैन है वो काम नहीं कर रहा है। तो फिर क्या करें दोस्तों? वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, यहाँ काम की जानकारी आप लोगों को मिलती है। दोस्तों, टेबल फ़ैन, अगर टेबल फ़ैन काम नहीं कर रहा है तो सबसे पहले बिजली सप्लाई चेक करें, प्लग वायर स्विच चेक करें, प्लग वायर स्विच कि सारे ठीक तो हैं। उसके बाद देखें दोस्तों कि फ्यूज और कंडेंसर तो आपका ख़राब नहीं है, क्योंकि कंडेंसर ख़राब होने पर फ़ैन नहीं घूमता। मोटर में धूल जाम होने की वजह से भी टेबल फ़ैन रुक सकता है, इसलिए सफाई करें। अगर पंखे से आवाज़ आ रही है लेकिन घूम नहीं रहा तो शाफ्ट, जो इसका शाफ्ट होता है, उसमें ऑयल डालें, तेल डालें। अगर फिर भी ठीक ना हो तो इलेक्ट्रिशियन को दिखाना ज़रूरी हो जाता है।